वेलकम टू एसके किचन। आज हम देखते हैं अपनी रेसिपी चिकन समोसा की, बहुत ही डिलीशियस। इसके लिए हमें चाहिए तकरीबन 1.5 किलो के करीब चिकन बोनलेस। मैंने 1.5 किलो के करीब बोनलेस चिकन लिया है। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हैं। सबसे पहले हम इसे बॉईल करने के लिए रखेंगे। बॉईल करने के लिए इसमें जो जो इंग्रेडिएंट पड़ेंगे वो है ये सिरका और सॉल्ट अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट। सिरका हम 2 टेबलस्पून लेंगे और ये है ब्लैक पेपर तकरीबन 1 चम्मच के करीब लेंगे। और ये है कुछ छिले हुए लहसुन के कलियाँ, 7 से 8 कलियाँ ली हैं मैंने 1.5 किलो के हिसाब से। और ये है ग्रीन चिली जो इसी पानी में पड़ेगा जब ये चिकन उबलेगा। तो इसे एक हमने डीप पैन में डाल दिया है और अब इसमें हम 1 बाय 1 करके सारा इंग्रेडिएंट डालेंगे। सबसे पहले ये लहसुन की कलियां डाल दी हैं। अब इसके बाद इसमें ये मिर्चें डाल दिए हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट ये है दालचीनी की लकड़ी, जो चिकन की स्मेल को ख़त्म कर देती है बिल्कुल। और ये 1 इंच के बराबर दालचीनी की लकड़ी। और ये है हमारी काली मिर्च 1 चम्मच के करीब पाउडर नहीं है तो आप साबुत भी डाल सकते हैं। और ये है नमक आप चाहे ना भी डालें, क्योंकि समोसे में चिकन स्टॉक यूज़ होगा बनाने में, तो उसमें नमक ऑलरेडी रहता है, कहीं ज़्यादा ना हो जाए आपका। और इसमें पानी, जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, पानी की मिकदार सिर्फ इतना ही पानी हम डालेंगे कि हमारा चिकन पूरी तरह से उसमें डूब जाए। अच्छे से थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, पानी ज़्यादा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये पानी हम फेंकेंगे नहीं, चिकन इसी में बॉयल होकर गलेगा और पानी सोख लेगा। 1.5 किलो के करीब चिकन में मैंने 1 कप बड़ा पानी डाला है। हल्का सा इसे मिक्स देंगे चम्मच से और फिर इसे हम तेज़ आंच पे रख देंगे उबलने के लिए। नमक के लिए मेरा यही सजेशन है, जो बिगनर्स हैं, कि नमक आप बाद में ही एडजस्ट करें तो बेहतर होगा, शुरू में मत डालें, क्योंकि अगर एक बार नमक तेज़ हो जाए तो उसे एडजस्ट करना बहुत मुश्किल होता है। कम हो तो आप बाद में एडजस्ट कर सकते हैं। तो चलिए इसे उबलने के लिए रखते हैं। गैस फुल फ्लेम पर हम इसको चलाएँगे और तेज़ी आंच पर अपने चिकन को, जिसमें सब मसाले मिले हुए हैं, रख देंगे बॉयल होने के लिए कवर करके। तकरीबन 5 से 7 मिनट तक तेज़ आंच पर ढक के पकने के बाद ये देखिए इसमें अच्छा खासा पानी है, जबकि पानी हमने बहुत कम डाला था। अब हम ढक्कन खोलकर इसका पानी अच्छे से सुखा लेंगे, क्योंकि चिकन हमारा ऑलमोस्ट गल चुका है। अब सिर्फ ज़रूरत है पानी को सुखाने की। 10 से 15 मिनट तेज़ आंच पर खोलकर पकाने के बाद देखिए पानी ऑलमोस्ट सूख चुका है। अभी भी इसमें लेकिन कसर है, हम इसको थोड़ा और ड्राई करेंगे। और 5 मिनट तेज़ आंच पे पकने के बाद ये देखिए हमारा पानी बिल्कुल सूख गया है और चिकन बिल्कुल रेडी है श्रेड करने के लिए। हम इसे पीसेंगे नहीं, श्रेड करेंगे अच्छे से, ताकि हमारा समोसा बहुत ही लाजवाब सा बने। अब हमने इसे श्रेड कर लिया है। ये देखिए बस हाथ से ही आप इसको श्रेड कर लीजिए लंबे लंबे रेशों में। और फिर इस तरह से हमारा चिकन भी गल चुका है। और ये दालचीनी की लकड़ी अब आप इस स्टेज पे निकाल सकते हैं। बस अब हमारा चिकन बिल्कुल तैयार है। अब हम इसको समोसे में भरने के लिए थोड़ा सा बघार लगाएंगे। उसके लिए हमें चाहिए कुछ चीज़ें, जो कि देखते हैं हम। सबसे पहले तो हमें चाहिए इसके लिए पत्ता गोभी कसी हुई तकरीबन 1 बोल। आप इसे कस लीजिए। और फिर ये है हमारा चिकन स्टॉक तकरीबन 6 क्यूब। और ये है एक बड़ा आलू बॉयल और थोड़ा सा कद्दूकस किया हुआ। आप मैश भी कर सकते हैं, कद्दूकस भी कर सकते हैं, जैसे आपकी मर्ज़ी हो। अब हम एक पैन में थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और फिर उसके बाद सबसे पहले चिकन क्यूब्स अपने डालकर इसमें हल्के से मेल्ट करेंगे मीडियम फ्लेम पे, ताकि बर्न ना हो। ये बहुत जल्दी बर्न होने लगता है। और हम इसको वुडन स्पून से या जो भी स्पून आपके पास हो उससे थोड़ा प्रेस कर करके जल्दी से मेल्ट कर लेंगे। देखिए इस चिकन स्टॉक में अच्छा खासा नमक होता है, इसीलिए मैं पहले आपको मना कर रही थी कि आप अगर बिगनर हैं तो आपको अगर अंदाज़ा नहीं हो रहा है तो आप पहले नमक मत डालिए। ये नमक भी इनफ होता है आपके चिकन के लिए।
बाद में आप एडजस्ट कर सकते हैं। अब इसी में ही हम अपना पत्ता गोभी डालेंगे। बस हमारा इतना ही मेल्ट होना चाहिए चिकन स्टॉक, बाद में वो सब्जियों के साथ मेल्ट होता रहता है वरना वो जल जाएगा। अब इसमें हम अपना आलू भी ऐड कर देंगे और इसको थोड़ा सा हल्का सा मिक्स देंगे। आँच जो है वो फ्लेम फुल पर ही रखेंगे। बस 2 मिनट बाद ही अपना चिकन ऐड कर देंगे हम इसमें और इसको एक अच्छा सा मिक्स देंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा ब्लैक पेपर और ऐड करेंगे, क्योंकि ब्लैक पेपर का टेस्ट स्प्रिंग रोल में, समोसे में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। फ्लेम फुल ही रखेंगे। पत्ता गोभी का थोड़ा सा पानी तो ज़रूर ही रिसेगा, बस उसको ही हमें सुखाना है इसमें और ज़्यादा इसको हमें पकाना नहीं है। ये देखिए अब हमारा बैटर ऑलमोस्ट तैयार है। इसको पकते हुए तकरीबन 5 से 7 मिनट हो गए थे। अब मैंने इसे निकाल कर ठंडा कर लिया है और बिल्कुल हमारा बैटर तैयार है समोसे में भरने के लिए। इस स्टेज पे आप नमक, मिर्च, काली मिर्च ये सब टेस्ट करके अपने लेवल तक बराबर कर सकती हैं। समोसे में भरने से पहले आप मेक श्योर कर लीजिएगा कि आपका बैटर जो है वो बिल्कुल अच्छा हो, कूलिंग पॉइंट पर हो। अब अपने समोसे की किनारियों को बंद करने के लिए घर में ही एक लेई बनाएंगे, जिससे हमारा समोसा खुले नहीं फ्राई करते वक्त। इसके लिए एक छोटे से पैन में 1 कप पानी लेंगे। बहुत आसान है ये लेई बनाना और इससे बहुत अच्छा समोसा बंद होता है। और उसी पानी में हम 3 चम्मच के करीब होल व्हीट आटा डालेंगे। होल व्हीट आटा जिससे आप चपाती बनाती हैं, रोटियां बनाती हैं, डालकर इसको एक अच्छा सा मिक्स देंगे ताकि लम्स इसके ख़त्म हो जाएं और इसको फुल फ्लेम पर ही अच्छे से 5 से 7 मिनट पका लेंगे। और ये पकते पकते ही ये थोड़ा सा थिक होना शुरू हो जाता है। ये देखिए फुल फ्लेम पर ये पक रहा है। इसको पकते हुए 5 से 7 मिनट हो गए हैं और तकरीबन 10 मिनट में ये इस शक्ल में आ जाता है। ये हल्का हल्का गाढ़ा हो जाता है। बस हमारी लेई बिल्कुल तैयार है। अब हम इसको उतार के इसे भी ठंडा होने को रख देंगे। बस हमें अपनी लेई इतनी ही थिक चाहिए। देखिए इसके किनारे से बबल्स आने लगे हैं, तो इसका मतलब अब ये बिल्कुल तैयार है और इसकी थिकनेस भी इतनी ही चाहिए। चलिए अब अपने समोसे बनाते हैं हम। मैंने समोसे की पट्टियाँ ली हैं। आपको जो भी ब्रांड पसंद हो आप ले सकती हैं। इसको सबसे पहले एक कोन की तरह शेप देंगे और कोन की तरह शेप देकर उसमें अच्छे से अंदर प्रेस करके, देखिए अपने थंब से अंदर से प्रेस करके अच्छे से इसको भर लेंगे और थोड़ा आगे तक भरेंगे और आगे का पोर्शन थोड़ा सा हल्का सा लेई से बंद कर देंगे अच्छे से। और फिर इसको एक फोल्ड और देंगे और जैसे मैंने फोल्ड दिया सेम उसी तरह फिर उसके उसी फोल्ड पर लेई लगाएंगे और फाइनली उसका जो थोड़ा सा बचा हुआ कॉर्नर है उस सब को अरेंज करते हुए उसके लास्ट वाले बचे हुए पार्ट पे अच्छे से लेई लगाकर फोल्ड करेंगे और उसका लास्ट कॉर्नर भी फोल्ड कर देंगे और अच्छे से चारों तरफ कोने उसके दबा देंगे। मेक श्योर कर लेंगे कि कहीं पर भी ये खुला हुआ ना हो, वरना फ्राई करते वक्त ऑयल अंदर जाता है और समोसे फटने का डर रहता है। बस ऐसे कर हम अपने सारे समोसे बनाकर और उसको फ्रीज़ करेंगे। ये देखिए पहले ऐसे इसको एक कोन बनाना है और फिर इसको प्रेस करके अंदर कॉर्नर तक इसका बैटर भरना है ताकि हर बाइट में चिकन का टेस्ट आए। और थोड़ा सा खाली रखकर वहाँ हल्का सा ब्रश करना है और उसको दोबारा एक फोल्ड देना है, इस तरह अरेंज करना है उसकी लाइंस और फिर उसको एक फोल्ड और देना है और फिर लास्ट में अच्छे से लेई लगाकर उसको बंद करना है और लास्ट का तिकोने पार्ट में भी अगेन लेई लगाकर और उसको दोबारा से बंद करना है और सारे कॉर्नर्स को अच्छे से प्रेस कर देना है ताकि वहाँ पर बिल्कुल कोई सुराख ना रहे। ये देखिए हमारे सारे समोसे तैयार हैं। अब मैं इसे फ्रीज़ कर दूँगी लेयर्स बनाकर इसकी किसी भी ट्रे में या किसी भी प्लेट में फ्रीज़र में और इसको इंशाअल्लाह ताला रमज़ान में ये अच्छे से यूज़ होगा। घर के बने समोसे हैं, आप इसे बच्चों के लंच में भी दे सकते हैं, बहुत आसानी रहती है, या आप इसे चाय पर भी यूज़ कर सकते हैं। मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और कमेंट करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में इंशाअल्लाह ताला। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।